ଦିନ ହେଲା ଘରକୁ ଆସିନ, ବେଳ ହେଲେ ବୁଲିଯିବୁ। ଆଉ କଣ ଲେଖିବି କହ। ଆଉ କଣ ଲେଖିବି? ଯାହା ସବୁ କହିଲି ଲେଖିଲେ ତ। ହଁ ତାହେଲେ ଏଇଠି ଶେଷ କରିଦେବୁ। ହଁ ଶେଷ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଠିକଣାଟା ଦେ। ଆରେ ଗୁରୁବାରୀ, ତୁ କୁଆଡ଼େ? କଣ ସୁଧା ପାଖରୁ ଚିଠି ଆଇଛି ନା କଣ? ହଁ ବାବୁ, କାଲିଠୁ ଚିଠିଟା ଆସିଲାଣି, ବେଳ ପାଉନଥିଲି ଆସିବାକୁ। ଦୁନିଆ କାମ ବାକି ପକାଇ ଚିଠି ପଢିବାକୁ ଆସିଛି, ଟିକେ ଝରି ପଢି ଦିଅନ୍ତୁ। ବେଳ ମିଳୁନଥିଲା ନା, ସୁମିତି ଟିକେ ଅପେକ୍ଷା କରିଛି, ସେ ନ ଆସିବାକୁ ମୋ ପାଖକୁ ଆସିଛି। ଗାଁ ସାରା ଲୋକେ ତ ଏଇଠି ଚିଠି ପଢାନ୍ତି, ସୁମିତି ଟିକେ ମୁଁ କିଏ ଅପେକ୍ଷା କରିବି? ଟିକେ ଝଟ ପଢି ଦିଅନ୍ତୁ ବାବୁ, ଫେରିବାକୁ ଡେରି ହେଲେ ବୋଉ ସାଙ୍ଗେ କଟକଟ ହେବେ। ଦେଖୁଛୁ ତୁ କେଳବଳ ଚିଠି, ପଢିବାକୁ ତ ସମୟ ଲାଗିବ। ହଉ ଶୁଣ, ମେଳର ଗୁରେଇ ବୋଉଙ୍କୁ ମୋର ପ୍ରଣାମ ଦେବୁ, ରୁନିକୁ ଆଶିଷ ଦେବୁ, ଗ୍ରାମ ଦେବତୀ ତମମାନଙ୍କ ଶରୀର କୁଶଳରେ ରଖିଥିବେ ବୋଲି ମୋର ଆଶା। ଘରୁ ଆସିବା ମାସେ ଉପରେ ହେଲାଣି, ଚିଠି ଦେବି ଦେବି ବୋଲି ଡେରି ହେଇଗଲା। ତୁ ମୋ ଲାଗି ବ୍ୟସ୍ତ ହେଉଥିବୁ, ମୋ ଦେହ ଏଠି ଭଲ ଅଛି, ନୂଆ ଚାକିରି, ତେଣୁ ଦରମା ମିଳିବାରେ ଟିକେ ଡେରି ହେବ। ଦରମା ମିଳିବା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମୁଁ ଟଙ୍କା ପଠାଇଦେବି, ସେ ଯାଏ କେଉଁଠୁ କେମିତି ଧାର ଉଧାର କରି ଚଳୁଥିବୁ। ମୁଁ ଟଙ୍କା ପଠାଇଲେ କର ସୁଝିଦେବୁ। ମୁଁ ଆସିଲା ବେଳେ ବୋଉର କାଶ ହେଉଥିଲା, ଭଲ ହେଲାଣି କି ନାହିଁ, ରାତିରେ ଶୋଇଲା ବେଳେ ତୋ କଥା ମନେ ପଡ଼େ। ତୁ ତ ପାଠ ପଢ଼ିନୁ, ଟଙ୍କା ପଇସା ହିସାବ କରି ଜାଣିନୁ, ଗାଁରେ କେମିତି କ'ଣ କରିବୁ ସେଇ କଥା ମୁଁ ସବୁବେଳେ ଚିନ୍ତା କରୁ। ସମୟ କରି କ'ଣ ହେଲା ବାବୁ? କ'ଣ ହବ, ଚିଠି ପଢା ବା ସରିଲା, ଶେଷ ଆଡ଼ିକି କ'ଣ ଗୁଣୁଗୁଣ ହେଇ ପଢିଲେ ମୁଁ କିଛି ଶୁଣିପାରିଲିନି। ସେ କିଛି ନୁହଁ, ତୁ ସେଥିରୁ କ'ଣ ପାଇବୁ, ତୋଟା କ'ଣ ଡେରି ହେଇଯାଉଥିଲା? ସତ କୁହନ୍ତୁ ବାବୁ, ଚିଠିରେ କ'ଣ ଲେଖା ହେଇଛି? ତାଙ୍କ ଦେହ ପା ଭଲ ଅଛି କି? ମନଟା କାଇଁ ଗୋଳେଇ ଘଣ୍ଟି ହେଉଛି? ଚିଠିର ଶେଷ ଆଡ଼କୁ ଆଉ ଥରେ ଟିକେ ବଡ ପାଟି କରି ଶୁଣେଇ ଦିଅନ୍ତୁ ବାବୁ। ତୋ ହବୁ ନାହିଁ ଗୁରୁବାର, ସୁଦ୍ଧା ତୋ ପାଖକୁ ଶେଷ ଆଡ଼ିକି ରସ ରସିଆ ବିପଦ ଲେଖିଦେଇଛି, ସେଗୁଡ଼ା କ'ଣ ମୁଁ ବଡ ପାଟିରେ ପଢିପାରିବି? ହଉ ଚିଠି ନେ, ଏଥର ସୁଦ୍ଧା ଚିଠି ଦେଲେ ଆଣିବୁ ପଢିବି। ହଉ ମୁଁ ଆସୁଛି ବାବୁ। ହଁ ଯା। ତୁମେ ଦିଦି ମତେ ବି କହିଥିଲେ ଶିକ୍ଷା କେନ୍ଦ୍ରରୁ ଯିବାକୁ, ବା ମୋର କୋଉ ବୟସ ଅଛି ଯେ ମୁଁ ଯାଇ ପାଠ ପଢିବି? ଘରଟା ଯାକର ପାଇଟି କରି କରି ଦିନ ଯାଇ କେତେବେଳେ ରାତି ହଉଛି ମଣିଷ ଜାଣିପାରୁନି, ଆଉ ପାଠ ପଢିବ କେତେବେଳେ? ସକାଳୁ ସକାଳୁ ବୁଢ଼େଇଟା କୁଆଡ଼େ ଯାଇଥିଲା ମା, ସନା ବାବୁଙ୍କ ପାଖକୁ ଚିଠି ପଢିବାକୁ ଯାଇଥିଲା। ହଁ ସୁଧା ଚିଠି ଯାଇଥିଲା ନା କଣ ବା? କାହା ଚିଠି ଯାଇଥିଲୁ ପଢେଇବାକୁ? ହଁ ତାଙ୍କରି ଚିଠି, ବୋଉଙ୍କୁ ଯେତେ କହିଲି ସନା ବାବୁଙ୍କ ପାଖକୁ ଯିବାକୁ ସେ ପରେ ରାଜି ହେଲେନି, ଶେଷରେ ମତେ ଯିବାକୁ ପଡିଲା। ଏତେ ଲାଗି ଯାଉଛୁ କାହିଁକି ବା, ସୁଧା ଚିଠି ଦେଇଥିଲା ଆଉ ତୁ ଶୁଣିଲେ କିଏ ଶୁଣିବ? ଚୁଲିରେ କୁହୁଳା ପକେଇ ଦେଇ ଆସିଛି, ଡେରି ହେଲାଣି, ମୁଁ ଯାଉଛି ମାଉସୀ। ଭଲ ଘରେ ତୁ ଶାଶୁ ଥିବ, ସିଏ ଭାତ ହାଣ୍ଡଟାକୁ ବସେଇ ଦେବନି, ସିଏ କଣ ଅଗାଧୁଆ ରୋଷେଇ ଘରେ ପଶିବେ? ହଉ ଯା ମା ଯା। ବୁଝିଲୁ ସୁଧା ବୋଉ ଭଲ ବୋଉ ଟିକେ ପାଇ, ମୁଁ ଯାଉଛି ବାପା। ହଉ ଯା। ବୋଉ କୁଆଡେ ଗଲା କି? ଏପାଣ୍ଟ ଫେରିନି। ଫେରିନି ପିଲା ଏତେବେଳ ଯାଏ କୁଆଡେ ଗଲା? ପିଲା ଚିଠି ଖଣ୍ଡେ ପଢେଇବାକୁ ଏତେ ସମୟ କଣ? ପୁଅ ଖବର ଜାଣିବି ବୋଲି ମୁଁ ଅନେଇକିରି ବସିଛି, ତୁ ଯାଇଛୁ ତ ଯାଇଛୁ। ସନା ବାବୁ ପଢିସାରିଲେ ତ ମୁଁ ଆସିବି, ମୁଁ ପୁଣି ଡେରି କଲି କହୁଛି। ମୋ ସୁଧାର ଦେହ ପା ଭଲ ଅଛି ତ ମା? ହଁ ସେ ଭଲ ଅଛନ୍ତି, ତମ କାଶ ଭଲ ହେଲାଣି କି ନାହିଁ ସେ କଥା ଚିଠିରେ ଲେଖିଛନ୍ତି ପରା। ଟଙ୍କା ପଇସା ପଠେଇବା କଥା କିଛି ଲେଖିନି, ଗାଁ ସାରା ଲୋକଙ୍କଠୁ ଧାର ଉଧାର ହେଇଗଲାଣି, ଦରମା ଏଯାଏ ପାଇନାହାନ୍ତି, ପାଇଲେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପଠେଇବେ ବୋଲି ଲେଖିଛନ୍ତି।
हाँ पठाओ देखा चुलीटा कुहरी कुहरी लिभिलानी कि कौन तू जा भात बसा मुझे गाधी आस हेलो रुनी तू खाइन जानु खाइब हेलो तू एठी बइछु ती चुलीटा कुहली कुहली लिभिगला तू टे नड़िया पत्र दीटा पकई पाइलुनि जली था काम दाम किसी नहीं बस ये बही देखा घर पास नड़िया पत्र न था खाला कौन चुनी जल सकाल मनीष कहा मुह देखी केजाने सना बाबू का आखिरी पेचित हो गला तमें तो जान मत पढ़ी आसन चिठी में कौन नहीं कौन लिखी ताको सना बाबू पढ़ले ठीक सरागर से लिखि मु चंडालुणी जहा पढ़ी पारुनी सतरे कौन से लिखि सुमी दीदी आसिले पढ़ा कहे कि ना लो मा जन को चिठी पढ़ी जहाँ तो लाभ पाइली पुणी इन सुमी दीदी की पढ़ेगी से जदि कहागर कहीदि ना मोर जानवा दरकार नहीं चिठी रहा जी लिखी से घर को आसिले पढ़ी सुने सुदाम भाई नमस्कार नेबे मौसी गुरे भज रुनी हेरिका ये भल अच्छा गाँव में पौरशिक्षा केन्द्र ठीक चली कि दुखर कथा मुझे जिते बुझेले भी गुरे भज मोटे पढ़ाक आसुना पोस्टमास्टर बाबू आउ डाकवाला मूसा सहित कथबार्ता कर गुरे भज को बाट को आने लगे मुझे गोटे प्लां कर डाक टा पठेला बेले मौसी ना न पठे गुरे भज ना पठेबे डाकवाला मूसा टा देला बेले शहे टा कम करदे तापर मु प्लान अनुसार काम करी एवं गुरे भज और मौसी को बुद्धि शिखेबी आपन आसिले कि गुरे भज को दरकार पड़े से स्वयं टा मुझे फेरेदेवी
एमती गोटे परिस्थिति सृष्टि न कले गुरे भाज पाठ पढ़ा को मोटे राजी हेनी रहुचि इति सुमी दीदी। जमा पाठ पढ़ देखे चलो बाबू तो बाबू कौन कागज लिखी थी हमा पैसा टा गणी की रख कथा रे छपरा पानी पीव छणी पैसा लबो गणी मत कोन गणी असे मोसा तमे मते 1000 टका देलो के देखिल सेई तो ते कहथु टंका टा गणी की रख बोल नल पछरे मो दोस दे दे आउ थोर देम गण दु एक दो तीन पांच छ सात आठ नौ दस पूरा हो जा रहे दे मोर साढ़े कितने काम अच्छे मुझे कौन ये टिकी कागज रे लिखा है कि जाने मु भला पाठ दि अखर पढ़ी थांती मु मूर्ख को आकर खाली चिट्ठी ऊपर चिट्ठी लिखा चल छी मु आ जाय परबिनी से बहु जान तो सना बापा को पढ़ी रखो भौजा भौजा रुन्नी ए रुन्नी भौजा तुम छुआ देखले कि सुनी दीदी मु तो तुमको एने मन मन खोजी थी आस भितर को आसना मो डेरी हो गला चिठी खंडे फेरला बेलू तुम बाट दे केतबेले पछे आसब एने दस मिनट पे आसना चिठी खंडे पढ़ी दे जीव म चिठी सुदाम भाई दे छथि के हा से कथा कहला हो चलो चलो तुम अगणा से कोन टका उडा बिछी पड़ी छी तू कोन टका बरसाई छी कोन मु पड़ा मही डाको मो से टका आनी छी एही रखी थी तमे डाकिले उठी लगी पवन सब उड़ी जाई छे ए गंडल गंडल सब ठीक रे अछि ने नौ नौ सो अब डाको मुसा कोतला हजार उठी बोली हजार रे ना नौ सो अछि का अच्छा दीदी कागज तो नेहर गुरे नेह नबो हजार टंका पठेले घर खर्च पे झारुदा सुधि दबो बहुर दिया किपर अछि रुमी को जत्न नबू आशा करे ग्राम देवती कृपा समस्त भल सुदाम सुदाम भाई तो लिखी चले हजार टाइम पठाई बोली आउ सौ टाँग कौन गला आहरी शहे टाँग दरकार मु पड़ा मुई साढ़े टाँह थी गली के जानी
काहेकि यासर खुलिते कहिलो टंका जोडी पड़ती मो जाने छी कोठी पड़ती कहिलो कि 100 टंका न मिलि मे बहु माते आके खाइ दिबे कोठो पड़िवो से डाकवाला नदिया पकड़ रे पड़ी छी जे तुमको 100 टंका कम करके दे छी से कम करके तुम दबो से त मोआदरे पूर्ण थरे गणि देला तमी को मो कथे सुनु छ अच्छा से डाकवाला को पचाले मानिबो नि 100 टंका ती कोन कम पैसा है छी से कोन एत्ते सहज रे मानि छी ब तथे मो चेष्टा करके देखे पोस्ट मास्टर बाबू तक धमकैले से जे मानि छी ब ताले तम टंगर धन पाइले बोली जाने आज मो पई एत्ते के कष्ट कर सुनि छी दी नले बो माता आज रखे देबेनी मांसी घरे नहीं थी नहीं फिर रुनी के लेके आर एस आई रे जाई छंती अच्छा मु तो बस छी संध्या बेले फेरला बेले को कोन है ना तुमको कहि तमरी भरोसा रे रहिली जहां मो भाग्य रे छिबो हबो व्यस्त होनी हो जाएगी बुझे टिपचिन दे से माने टंका रेबे आमे खाले टिपचिन ऊपर तुछा को दस्तखत करू कौन करिवा आगे ये गार तो पाठ पढुवा लोक कम आ ये टिपो ऊपर आपण जे ते साखी न पड़िबे ये सरकारी काम चलियो केमि आउ टिपचिन देबे नाही बोली तो सुमित्रा देवी घर घर बोली की लोक मानको डाकी पाठ पढौछ बुझिन सनातन हो धन्य कहबा से सुमित्रा देवी के धैर्य से धैर्य रु कह मिलिबो दिन मजुरा कौन दिन बेला काम छाड़ी पाठ पढ़े ना दिन जाक खटी खटी रात पाठ पढ़े सरकार का पैसा बरबाद हम नहीं गोटे बाट बुझे सनातन बाबू लोके कथा ठीक भाव बुझी पा ना बोली पाठ पढ़ा जाऊना सरकार एत पैसा खर्च कर लोक कि स्वाक्षर हूँ आउ टा बर्बाद हम कहीं तो स्वाक्षर जी आसीगले हाउ पोस्टमास्टर मुझे जाऊँगी पर आसने के कथा बसं दीदी ये असमय के चली आसने ना डाक मोशन का सीधे काम थिला जैसे चली आसने रुनी एरमी रुनी हेलो तू ये भी क्यों तुम्हें ऐसे डाकू जी तो सुबह ही खराब वाला सराते सोई सोई ये भी उठी ली ये तो पुलिस में कौन करती बच्चे लोग वो पिला मानो कंचे पाठक बड़े बड़े कंचे माता कंचे पाठक बड़े कंचे छाड़े नहीं जीव पिला तो पाठक बड़े पड़े भी घर का मस्ती से जे सासु घरे सुखरे रह भी कंचे जीव पिला मानो कलो पड़े ना जी मुझे पड़ी भी नहीं हम तो पाठक तो पछरे बुझा अब तू गलती से अगनाता ओले देबू मुझे तो आसती रा गा हा बरा बच्चा बा मौसी बा आज तमे मान को पाठ पढ़ा देखी मु बहुत खुशी मु तो भाभी मोर एत डेरी हबा देखी मैंने समस्त चली जी हाँ ना तो चली गल ना मुझे भाभी खाली डाक बस टीके ना मुझे जिदी हो मौसी आज नुआ पाठ पढ़ा आकर परे आकर का परे आकर का हर्षौ काउ तू कौन अजणा चल भात खाऊ तो जानी पार्लु शहेटा टंका कौन कम है कि डाकवाला तो कहले कि हजार टंका पठे नि तुम दीदी जदि गणी न था मु कौन जानी था शहे टा कम अच्छी से कहीदेला बोले हो गला या बोली तू गणी की रखीब न झूटा मोर पेटर काटी टा पठाऊ शेष तो या कल मत दोष दौ कि मु कौन करी मु तो पाठ पाठ पढ़ी दीदी डाक वाला से शहे टा देना सी आब ताकि लाभ कर
तमे तो हजार टका तमर ले खर्च बोली छिरे कि पछिन दे खर्च आपणा सुना तो भेंट अन्य को दोष दे लाभ कोन टंका देला बेले सुना धरिसले हे जंता पछरे कहले के सुनबा मनीष एते निर्दुतिया हि केमिति जन्म हे छाती के जानि भाउजी तो गणी जानती से कौन करते गला कथा गला मौसी मो कथा मानी भाउज को शिक्षा केन्द्र को पठा से किसी लेखापढ़ा शिखते हाँ जेने पढ़ा गले सत जमी टाटा फेरी मिल कौ हिसाब से बोटा को पाठ पढ़ा पठेबी तु झी जो कथा कहू ए गाँव रो बो मैं तो पी पाठ पढ़ा जाऊँगी भाउज गले कि कौन जा झीले भाजी दी थे पाठ न पढ़ले घर चलो कमी कहल आज सीना मुझी बोली डाकवाला ठकामी धरा पड़गला प्रतिमास तो सुदाम भाई टाँग पठेबे प्रतिमास भाजी को ठके तु ठीक कथा कहु जे माँ सुधा को न पचारिक तो मुझे किसी कर तम इच्छा भाजी मो डेरी मुझे भात दी हाँ ये बैगटा रखी दी आधे तम समस्त नुआ लुगा अच्छी हलो रूनी घरे ना कि बोरे पत्र ना दिए हठात चली आस चाकी किसी गोलमाल है कि हलो चाकी कहीं कौन गंडगोल हम तमु खाली आगु चमक चिठी ना दे हठात चली आस छा तत कहीं चिठी दे था तू कौ मो पा चिठी दौ कि मत कह लेखी आस चिठी लिखी अरे हाँ मन पड़ा तमे केमती लोक कहल से प्रथम चिठी में मो पा कौन सब लिखी कहल मु पढ़ी जानी अन्य लोक पढ़ा कथा सब कथा जानी भी तमें से चिठी में यह सब कम लिखुद कहल अल कौ कथ लिखी अन्य पढ़ने तक खराब लगे से मिथ्या कथा लिखला मोर तो जो मन पड़नी मिथ्या कथा कहीं कौच तमें निजे मत पढ़ी शुणब बोली मुझे चिठी को सहित रखी चिठी शेष आड़ को लिखा बड़ पाटी करी पढ़ला देखी समय करी मझे मझे प्रौढ़ शिक्षा केन्द्र को जाई सुमी दीदी पाखर हिसाब पत्र सब शिखु ना घर चलू केमी रुनी को सबुदिन चाहिए पठेबू तम मान मंगल मनासी रही कहीं किसी तो खराब लिखनी कथा लिखी से सना बाबू मत कहले तमें चिठी में मो पा रसरसिया कथ लिखि से लाजरे चिठी पढ़ी पारे मु भी ए चिठी को सुमी दीदी के देखे सना बाबू तो एड़ी की छुआ आलो केमी सत कह समस्त गाँव दी अखर पाठ पढ़ले पतिहारा कमी जीवन सतरे समस्त दी अखर पाठ जानवा कथा गोटे कथा कह तमे रागिबनी तो आलो कहनु कौन कहू मु तो मूर्ख लोक तमे मो पा जो हजार टाँग पठे ना से डाकवाला पर मत शहे टाँग कम दे चलीगला मुझे जानी पार्लि पछर पुणी आने देला ना नाई मो आउ दउची पचारलारु पूरा फांकी देला मणीष बाहर दुख कष्ट चली घर को टंका पठेब चोर डाकवाला तक बाट मारा करिबो मते चिन्हनी पिटी पिटी तक साबाट कर देबो मोरी जोग तो सब हैला ताव पर आगी की लाभ कर छुट्टी जे घर को आस से सब गंडगोल आउ करनी तू कहि देले हैला 100 टका थी मु तो छोड़ देबी बो हां हां मूर्ख लोक टा पैसा का गणी शिखु हरे सुमी दीदी आस कहते बो को शिक्षा केन्द्र को पठेबा को तू कौन कहु पठेबी तू आज जाए कहीं पठेनु ना खाली कौन सी जीव ता तू भी जीवु
आजिकल समस्त पाठ न पढ़ले सहजर कोने ठक मानु पारी हबो अरे तू कहू छु कोन ए बूढ़ी बयस रे मते भी पाठ पढ़िबा को जीवा को पड़िबो हाय अच्छे हां ता हत्ता भरे कर भात भरे कर भात ता हत्ता भात नरे कर ना नरे कर ना ता।